जी का बहुत ही शानदार तरीके से इस खूबसूरत अंदाज में हमारे नीरज भाई ने तो एक जोरदार तालियां हमारे नीरज भाई के लिए। एक खूबसूरत सी ताली प्यारी सी जोड़ी के लिए आकाश और दीक्षा जोड़ी ने ऐसी ताली से एक निवेदन है फिर से थोड़ा सा गैप बना लेंगे, देखिए कि थोड़ा सा वोकल अप कर दिए, आवाज वोकल लेवल अप कर दिए थोड़ा सा माइक का। बाबा मैं तेरी मलिका टुकड़ा हूँ तेरे दिल का एक बार फिर से दह